वालेकुम नाजरीन मैं सैयदा ज़ाहरा आबदी आपकी मेज़बान आज आपकी खिदमत में काजी नूरल शस्त्री शहीद सालिस की पोस्ट लाई हूँ शुरू करती हूँ रहमानिर रहीम रबाली सदरी वयसरली अमरी अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अल आब्राहिम का हमदुमजीद बारिकला मोहम्मदन वाल मोहम्मद तमाम बारकता अल इब्राहिमा वाल आल इब्राहिम आन का हमीद जैसा कि आप यानी आपके साथ हैं शहीद सालिस तीसरे शहीद तो आपसे पहले दो बुजुर्गान दीन इसी तरीके से बेदर्दी से शहीद किए गए शयत की राह में आप सुस्तर में पैदा हुए और बहुत ही नेक और दीनदार घराने में और जब बड़े हुए आप तो आपने देखा कि आपको तकै में रहना पड़ेगा चनानचे इमाम रज़ा की सनत पे अमल करते हुए और अपने पहले जो पेशरो गुज़रे अम्बिया कराम उनमें जो तकैया था उसमें भी आपने देखा सबक लिया उससे तो इसलिए आप तकै में चले गए आपने बेहतरीन तालीम हासिल की और चारों फ़िके की तालीम हासिल की यानी हम्बली शाफ़ी हनाफी और चौथा कौन सा है इस वक्त चौथा जहन में नहीं आ रहा है तो आपने इतने काबिल थे आप कि आपको चारों यानी चारों में जो तो फ़िका है उस पर अपने अलावा यानी शिअ का जो फिका है उसके अलावा आपको चारों फ़िकों पर मुकम्मल दस्तरस हासिल थी और आपने काजी का उहदा फिर हासिल किया अपनी लियाकत के बल पर हालांकि कि आप लेना नहीं चाह रहे थे लेकिन बादशाह अकबर ने आपकी लियाकत को देखते हुए आपसे गुजारिश की कि वो लें चुनाचे आपको लाहौर का काजी मुकर किया गया आप मतद्द जबानों के माहिर थे और हर जबान आप अपने उससे बोलते थे आपने बादशाह से कह दिया था कि मैं किसी भी उसका पाबंद नहीं होंगे आपके किसी पाबंदी का और अकबर बाद बादशाह ने इस चीज़ को तस्लीम किया था जी हाँ नज़र आ गया मुझे मालिकी फ़िका है चौथा शाफही हमली हनाफी मालिकी आपने अपने तौर से फतवे देना शुरू किए यानी जो शख़्स आता था आप उसके हिसाब से देते थे वो जिस फ़िके का होता था लेकिन मालूम नहीं क्या ऐसी चीज़ थी कि कुछ लोगों को बाद अकबर बादशाह के दरबार में ये चीज़ ना नागवार गुज़रती थी कि शस्तरी जो हैं वो काज़ी के उहदे पर हैं इसलिए कोशिश की जा रही थी कि किसी सूरत से अकबर को बदजन किया जाए लेकिन अकबर बदजन नहीं हो रहा था और इसी तरीक़े से आपको अपने उसमें रखे हुए था वो काज़ी केहदे पर लेकिन अकबर बादशाह की वफ़ात के बाद जब उसका बेटा जहांगीर तख्त सल्तनत पर बैठा तब भी काजी अपने नूरुल्ला अपने उहदे पर कायम रहे लेकिन मुखालफी चूँकि मुसलसल इसमें थे कोशिश में थे कि किसी सूरत से उनको हटाया जाए और बादशाह को वजन किया जाए तो वो जहांगीर को भी बार बार बताने लगे कि काज़ी नूरुल्ला शिया मसलक से हैं लेकिन वो अपना मसलक छुपाते हैं लेकिन उसी बीच में ऐसा हुआ कि एक मतसबा अकबर बादशाह के दरबार में जो कि अब जहांगीर का दरबार था एक किताब लिखी एक शख्स ने एक मुतासब जिसको के बड़ा दर्जा दिया जाता है लेकिन खुदा ताला माफ करे, वही सबसे बड़े मुतासब तरीन गुज़रे हैं जिन्होंने ईट से ईट बजवाई शियत की वहाँ पर इन हिंदुस्तान में बहरहाल उन्होंने किताब लिखी शीयों के ऊपर और मेरा है शायद उसका नाम था रद्द रवाफिज और उसके अंदर इंतहाई नागवार और नारवा और झूठी चीज़ें लिखी यहाँ पर इनसे बर्दाश्त नहीं हुआ और अमामा शस्तरी से और उन्होंने एक किताब लिखी ब उसका नाम हकल हकायक था या हका, हका, मेरा ख़्याल है यही था इसी टाइप का था और इसमें उस किताब के रद में लिखा शियत के फेवर में अभी यह किताब मंजर आम पर नहीं आई थी कि दरबारियों ने एक अपने अंदर से एक शख़्स को चुना और उसको कहा कि जाके उनसे कहो कि वो शिया होना चाहता है वो गया वही जो था क्या कहेंगे उसको अपनी ज़बान में कह लीजिए बदरू इंसान वो गया और आपके चापलोसी में लग गया कि वो शिया होना चाहता है और उसको समझाया जाए इसी बीच में किसी ने बादशाह को ये भी बताया कि ये किताबें शियत के लिए लिख रहे हैं वो लिख रहे थे अहकल अहकल हक़ाक़ काफ़ी मुश्किल नाम है तो वो गया और जाके उसने कहते हैं कि किताब चुरा ली और ले जाके जहांगीर को दी और कुछ कहते हैं कि चुराई नहीं बल्कि वो मंजर आम पर ले आए बादल जो कुछ भी था जहांगीर को पता चल गया कि वो शिया हैं क्योंकि उन्होंने रद में लिखी ना वो जो उन्होंने लिखी थी बड़े साहब ने अल्लाह ताला के वली बनते थे वो बड़े साहब कहूँगी मैं खुदा ताला माफ़ करे उन जिन्होंने आग दहकाई थी शियत के ख़िलाफ़ जब ये किताब मंजर आम पर आई तब पता चला कि ये शिया हैं अब जहाँगीर को कहाँ बर्दाश्त था भला मुतासब तरीन बादशाह था वो भी अब्बासी खलाफा की तरह बनी उमैया की तरह से चुनान उसने आपको कहा पूछा उस आपने कहा हाँ मैं शिया हूँ तो उसने आपको बेदर्दी से कोड़े लगवाए खारदार कोड़े और फांसी दी और आपका जसद खाकि बग़ैर गोर कफन के फेंक दिया गया एक एक नशेब में फिर जनाब सैदा बीवी सलाम्ला तशरीफ़ लाई एक अपने महब के ख़्वाब में और आपने बताया कि मेरा फ़र्जंद बेगोर कफन मौजूद है वहाँ फिर आपका जद्द उठा के उसकी तदफीन की गई अब देखिए आप गुज़र गया उनको शहीद होना था वो शहीद हो गए बहुत बेदर्दी के साथ उनकी ज़बान भी खींच ली गई थी और बहुत ही जुल्म के साथ शहीद किया गया था लेकिन आज देखिए शहीद को तो मौत नहीं आती है ना शहीद तो ज़िंदा होता है कुरान में है कि उन्हें मुर्दामत का जिंदा है लेकिन आज कौन है कितने लोग हैं दुनिया में जो बड़े उससे कहते होंगे चलो जहांगीर के मकबरे पे ज़रा फातिहा तो पढ़ लें अल्लाह जाने कौन होंगे होंगे भी के नहीं होंगे तारीख़ की मिट्टी में दफन हो जाते हैं मरफ़ उनका जिक्र भी करता है तो कड़वे कड़वे लहजे में कड़वे अलफाज में करता है लेकिन शहीद सालिस् को देखिए आप खाली हिंदुस्तान नहीं दुनिया के गोशे गोशे में जहाँ शयत हैं है, है। शिया अफराद की कोशिश होती है कि शहीद सालिश के मज़ार पर फातिहा पढ़ने ज़रूर जाए तो अल्लाह ताला हम सबको नेक तौफीक दे और आलम हमेशा सरात मुस्तकीम पे रखे मेरी दुआएं हैं आप सबके लिए आलम आपका हामियों नासिर हो और इसके साथ इजाज़त चाहूँगी व आखिर दावाना अलहदिल्लाबालमीन वसलात वसलाम ख़ैरसलैन व आल तयबी ताहरीन अपनी मेज़बान को इजाज़त दीजिए इस मिसरे के साथ खुदा रहमत कुनद ई आशिकाने पाक पाकती नतरा परवर दिगार आलम शहीद सालिस के मजार पर अपने अनवार की बारिश करे खुदा हाफिज फियामान अल्लाह